Good morning, dear friends. Once again, welcome in the electrostatics. Today we will again start with Gauss law, but today we will see its applications. So how the Gauss law can be applied for different cases. So now you are having your module also with you. So I think module page number 27. One PDF is there, na? Exercise like that. In that it is there. So in that page number 27 you may check. Till last I was not carrying that with me. That's why there was some problem. So from right now we will be going for doing the applications of Gauss theorem regarding to the module. Okay, shall we start? Actually, there was some arrangement of light, but the glow will come out. That's why I was going to switch off. This is okay. That I know very well. Okay. So, first of all, we'll start with applications of Gauss theorem. Friends, now first of all, we will go for theory infinitely long uniformly charged conducting cylindrical rod. Electric field due to infinitely long, because while asking the derivation they will ask you properly with this framing of the statements. Electric field will be infinitely long uniformly charged, the charge is uniformly distributed, uniformly charged conducting rod, conducting cylinder or cylindrical conductor, like that also. Cylindrical conductor, like you can do. Cylindrical conductor. So the derivation will be uniformly charged, infinitely long, uniformly charged, conducting cylinder. Okay. So whatever is given there, that will be same to be. Okay. So first of all, let us go with the diagram. So what is actually the diagram that we will do? So diagram is very simple, not very much of critical. I will take one infinitely long cylinder. So what I will do? Like that, means it is infinitely long. Suppose there is a charge, say plus Q, which is present. Now I want to find out electric field due to this cylinder. So as it is a cylinder, at every distance from the cylinder, the electric field will be there. So I will try to find out. Suppose at some distance r from the cylinder, I will consider a point. So according to that point, if I go everywhere, then I can get like this. Suppose I will try to get the surface like this. Here also at the same distance r, I will try to get it. So I will get one big cylinder. So this is called as, this will be called as cylindrical Gaussian surface. Okay, I will call that to be cylindrical Gaussian surface. Okay, this is the
quite new concept, cylindrical Gaussian surface and coordinates. Okay, of radius r. Okay, getting my point? Okay. So before starting the derivation, we must explain what is the given thing. This is the figure. This is charge Q. And we have to find out electric field at this. So I know that electric field will be like this because this is the plus charge. So if we will keep here a unit positive charge, then that will get repelled by this. So consider a cylindrical conductor. This derivation comes for board also, that's why I am giving you all the notes also. Okay, so that it is there in the module, but I don't think in that module whatever is given directly like that you can prepare, because so for the preparation this will be helpful for you. Okay, so this is VIMP. Consider a cylindrical conductor of infinite length. And suppose the charge Q is uniformly distributed over it. Derivation is very simple, but only what is the thing? You have to go with some steps. So if step by step we will go, then only we will be able to get the idea. Wait for a while, till that you just note down this. I will arrange some light for this. Okay. Okay. This is my movie, so I am only the actor. I am only the director. Okay. And you are my viewers, fans, movie देखने वाले वैसे ठीक है चल. So यहाँ क्या किया हमने? Consider a cylindrical conductor of infinite length and suppose the charge Q is uniformly distributed over it. Okay. I will suppose, let's consider a cylindrical Gaussian surface. Of course, it is also a cylinder. जिसका radius कितना होगा? R होगा. ये जो distance है, उसका radius. Okay. So, and we want to find out electric field at the surface at a distance R. तो ये गॉसियन सरफेस में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है आर डिस्टेंस पे, व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फील्ड दैट वी वांट टू कैलकुलेट. सो वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग दैट. ओके, आई होप यू हैव अंडरस्टूड. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी ब्लॉट आउट दिस सो दैट यू विल बी एबल टू क्लियरली विजिबल दिस. सो बेटा नाउ व्हाट विल हैपन इज दैट this is the cylinder, this is my Gaussian surface. First of all, we must know how much is the charge Q. It has got uniformly distributed. So for us, the linear charge density, suppose lambda is linear charge density of cylinder, means total length is there of the cylinder. So lambda will be its suppose linear charge density. So we are going that lambda is equal to dq by
ये तो आपने पढ़ा है पहले से, लैम्डा इज इक्वल टू डी क्यू बाई डी एस, देयरफॉर क्या लेना, देयरफॉर डी क्यू इज इक्वल टू लैम्डा डी एस। देयरफॉर क्या हो जाएगा, यहाँ से ही दिखाता हूँ मैं तो मेरा और टोटल माई शैडो भी लिखा हूँ, डी क्यू इक्वल टू लैम्डा डी एस। देयरफॉर यहाँ से क्या लिख सकते हैं, टोटल चार्ज क्यू ई, कैसे ले सकते हैं क्यू को हम लिख सकते हैं इंटीग्रेशन डी क्यू। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं टोटल चार्ज जो मैं निकल है देखो क्यू इज इक्वल टू इंटीग्रेशन लैम्डा डी एस, ओके लैम्डा डी एस, समझ गए। Now for this Gaussian surface, length will be of course L, but here that area is there, na? Area. Okay, because once I will see the cylinder, for you it is showing like a length, but once you will take a zoom view of that, you may get that area cross section is there. So it will have its own surface. Getting my point? So somewhere, instead of taking lambda dl, we can go for lambda dA also, okay? Or that will be not a big problem, okay? So this is regular. लेकिन यहाँ पे क्या पूरा area है, तो हमें क्या मिलना चाहिए, area के लिए। So actually dl का integration यहाँ के लिए एल नहीं होगा, टू पाई आर इंटू एल, क्योंकि एक के लिए टू पाई आर के लिए होगा, गेटिंग माय पॉइंट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन एंड देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट। बन गया, सो क्यू कितना बन जाएगा लैम्डा डी एल। देखिए मैं क्या बोला, सरफेस चार्ज डेंसिटी उसका लीनियर चार्ज से भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, दैट वी विल टेक, ओके। क्योंकि वो अपना फ्लक्स जब निकालेंगे तो फ्लक्स के लिए ई डॉट डी ए आएगा आपका, तो वहाँ पे एरिया आएगा, तो वहाँ पे वो टू पाई आर एल दिखाएगा, तो इसका लेंथ एल ले लेंगे, ठीक है, हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं। सो क्यू इक्वल टू लैम्डा डी ए, दिस इज द टोटल चार्ज एनक्लोज्ड, क्या हो जाएगा, बहुत बहुत डिस्टेंस का टोटल चार्ज एनक्लोज बाय सिलेंडर। मतलब यही मेरा हो जाएगा क्यू ई एन सी, ओके। ना अकॉर्डिंग टू गॉस थ्योरम क्या लिखते हैं मेरा गॉस थ्योरम, जब हम पढ़ते हैं अकॉर्डिंग टू दैट व्हाट वी आर राइटिंग, फाई ई टोटल विल बी इंटीग्रेशन ऑफ क्लोज सरफेस ई डॉट यू एंड फाई ई इज इक्वल टू क्यू एंड क्लो अपॉन एप्सिलॉन। तो अगर मेरे को दो मिल गए, तो जैसे मैं पिछले लेक्चर में बताया था आपको, आपने वो दो भी देखा होगा आपको आराम से समझेगा, तो उसमें क्या कर रहा था, ये और ये तो दो सेम है, तो इसको और इसको मैं इसको एक बोलता हूँ इक्वेशन नंबर वन, इसको बोलते हैं इक्वेशन नंबर टू, तो फ्रॉम वन एंड टू वन टू ये, तो फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू what we can write, we can write is integration for a closed surface E dot dA will be equal to Q and Q, this is my Q and Q, so integration lambda dA upon this one, and yeah, so I suggest you to see, watch it, note this down one by one, so then we will go for the next, so do that fast.
हो गया बेटा. नाउ विल गो फॉर द नेक्स्ट. इसको ऐसे रखता हूँ. आई डू माई डायरेक्शन. नाउ व्हाट आई विल डू, ऑफ कोर्स आई विल गेट इंटीग्रेशन ई डॉट डी ए इंटीग्रेशन लैम्डा डी ए अपॉन एप्सिलॉन. दैटफॉर इफ आई टेक द इंटीग्रेशन ऑफ दिस ई इंटू व्हाट विल बी दैट ई इंटू सरफेस एरिया of cylinder is equal to integration lambda dl. So lambda is integration dl upon epsilon naught. Dl ka integration of course l aega upon epsilon naught. For cylinder ka area kaise aega? Cylinder ka area kaise likhna? Ye agar l likha aur ye r likha to surface area aega. Wo kitna banega? 2 pi r. बनेगा 2 पाई आर. तो यहाँ पे कितना रहेगा? देयरफॉर ई इंटू 2 पाई आर एल के वॉशिंग सर्विस का इसके वो आर है यहाँ पे, यानी वो सिलेंडर का कैपिटल आर है, अपने लिए वो स्मॉल आर है. सो ई इंटू 2 पाई आर एल विल बी इक्वल टू लैम्डा एल अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो लास्ट क्या करेंगे हम लोग? सो ई विल बी लैम्डा अपॉन 2 पाई एप्सिलॉन नॉट. This is very important result as application of Gauss theorem. I have applied the Gauss theorem for infinitely long uniformly charged cylindrical conductor, and I have got the value of electric field at a distance r from the conductor. Okay, so I suggest you to note this down. यहाँ से हम आगे जाते हैं. दिख रहा है ओके. थोड़ा धूप आ रही है जा रही है, तो थोड़ा सा धूप का खेल चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा आई एम टेकिंग केयर ऑफ इट. अभी भी दिख रहा है एक. सॉरी फॉर आई होप यू हैव रिटन दिस. एक बार इसका पूरा फटाफट रिवीजन कर दे क्या क्या हुआ. इसको हटा देता हूँ, एक बार फटाफट रिवीजन मारते देन विल गो फॉर द नेक्स्ट डेरिवेशन. ओके, सो दैट वाज द डेरिवेशन फॉर एप्लीकेशन ऑफ गॉस थ्योरम फॉर इनफाइनिटली लॉन्ग यूनिफॉर्मली चार्ज सिलेंडर एट ए डिस्टेंस आर. सो इन एग्जाम दे विल नॉट डायरेक्टली टेल अप्लाई द गॉस थ्योरम, नो, दे विल जस्ट गाइड यू दैट यू हैव टू कैलकुलेट इलेक्ट्रिक फील्ड डिस्टेंस आर सिलेंडर. तो आपको समझना होगा हाँ येस आई हैव टू अप्लाई द गॉस थ्योरम एंड देन ऑल द कैलकुलेशन आई हैव टू डू. सो व्हाट आई टोल्ड अभी कुछ लिखना नहीं है, डायरेक्टली लिखा था एक सिलेंडर ले लिखा यू टू टेक सिलेंडर. वंस अगेन फास्ट रिकैप, इनफाइनाइटली लॉन्ग, सो वी विल मेक इट डॉट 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 डॉट. उन सभी गॉसियन सरफेस ट्रीट करो जिसका रेडियस आर है, और उस आर पॉइंट पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल देंगे. ऑफकोर्स डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड विल लाइक दैट. ओके, सो दिस विल बी इलेक्ट्रिक फील्ड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट विल डू, लैम्डा लैम्डा इज इक्वल टू डी क्यू बाय डी एल, इम्प्लाइज डी क्यू विल बी इक्वल टू लैम्डा डी एल. देयरफॉर क्यू क्यू एनक्लोज्ड विल बी इंटीग्रेशन डी क्यू. सो इट विल बी इंटीग्रेशन लैम्डा डी एल. हो गया. उसके बाद क्या बताया, गॉस थ्योरम. फाई टोटल इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ नो सरफेस ई डॉट डी. ये आपके लिए मतलब
क्या क्या पॉइंट कर रहा है आपको वो, बट ऑल्सो फाइव टोटल विल बी क्यू एनक्लोज अपॉन इप्सिलॉन फॉर डेज इक्वेशन नंबर वन दिस एज टू एंड दिस एज थ्री फ्रॉम वन टू एंड थ्री व्हाट इज राइट इंटीग्रेशन ई डॉट डी ए इज इक्वल टू इंटीग्रेशन लैम्डा डी एल अपॉन इप्सिलॉन इसको सबको लिया तो ये बन जाएगा ई इंटू टू पाई आर एल इज इक्वल टू लैम्डा एल अपॉन इप्सिलॉन नॉट और ये बन जाएगा लैम्डा एल अपॉन टू पाई आर एल इप्सिलॉन नॉट एल कैंसिल्स सो माय इलेक्ट्रिक फील्ड विल बिकम लैम्डा अपॉन टू पाई इप्सिलॉन नॉट आर सो दिस इज द जनरल रिजल्ट फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड एट डिस्टेंस आर फॉर द सिलिंडर ओके आई होप यू हैव अंडरस्टूड दैट देन वी विल गो फॉर नेक्स्ट तो यहां से आपको एक मिलेगा दैट इज अ प्रोपोर्शन ई इज इक्वल टू लैम्डा अपॉन टू पाई एप्सिलॉन नॉट आर आउट ऑफ दैट दिस इज कांस्टेंट सो आई कैन से दैट देयर यू नोट डाउन ये चीज आपको नोट डाउन करना पड़ेगा ई इज प्रोपोर्शनल टू वन बाय आर इनवर्स टू प्रोपोर्शनल टू आर ई इज इनवर्स टू प्रोपोर्शनल टू आर ये आपको वहां पे नोट डाउन करना पड़ेगा ओके so that we will do okay now we'll go for the next that is electric field due to uniformly charged infinite non conducting sheet आपका पेज नंबर कितने में आई थिंक पेज नंबर 28 पे ओके सो नोट डाउन दिस वी विल सॉल्व सो फ्रेंड्स इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू यूनिफॉर्मली चार्ज इनफाइनाइट नॉन कंडक्टिंग शीट सो टेक अ शीट व्हिच इज लुकिंग लाइक दिस नाउ फॉर द शीट You may take any type of Gaussian surface, sir. Not like that. Infinite sheet is very having very large area. But here, for the conductor, we can show not dot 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 up down. But here, we cannot show like that. So, as that part, I will take limited area. But you have to consider that it is an infinite non-conducting sheet, uniformly charged. The charge will be there uniformly distributed. So that first everything we will skip and we will go for consider consider the theme uniformly charged non-conducting sheet. Let's consider A is the area of each face. Of course, it will have two faces, this side and this side and this side. So, of course, electric field may be going like this also, and electric field will be going like this also because this is the charge. So, if it is on this side, we are considering, then this electric field will consider on that face also charge will be present. So here also it will be there. So I can either take a parallelepiped or cylinder. In your notes they have given the cylinder, but I will suggest you to take parallelepiped. Okay, parallelepiped means like this.
will directly take the Gaussian surface like this. Okay. And I have to find out electric field to total surface. Okay. So this doesn't have much more explanation. So total flux. Finally, the first we will calculate that therefore total flux. Total flux, how I can write pi E dt, integration of closed surface E dot dA. So how to solve that? Here, total area is A, so it will be EA for one face it is EA, so for both faces, therefore pi E will be 2EA. This is the total flux all together for two surfaces. Total flux all together for two surfaces. This will be there. Now what will happen? Pi E I have got. So I will call it as application number. So what I have started with? I have done uniformly charged infinite sheet, but it is non-conducting. Okay, so it will not conduct the charge, but charge can be spread over the sheet. This face also, that face also. Now what will happen? I want to calculate the electric field due to this plate. So in order to calculate the electric field due to this place, this plate, what I have considered? I have considered the A to be area of each face. Then first I have calculated the flux. So total flux will be integration of closed surface E dot dA. The integration of dA will be A. So I can write phi A will be E into A. That will be only for single face. So if you are interested in two faces, yaha pe ho, yaha pe, niche pe, then it will be EA plus EA. So it will be of course 2EA. So this is my total flux, phi total, E 2E into A. Okay, according to Gauss law, what will happen? According to Gauss law, what we want to calculate? Phi E is equal to Q enclosed upon epsilon. Q enclosed upon epsilon. And now we have to calculate what is Q enclosed. Okay. So now suppose we will go for calculating what is Q enclosed. I will write over here, then you may note down. Okay. First of all, see on the board. Let sigma is surface charge density. Sigma I have called as surface charge density. So what I can write, students? Sigma will be dQ by dA. Therefore, can I write dQ is sigma dA. dQ will be sigma into dA. Understood? And now, therefore, Q enclosed will be of course integration dQ. Therefore, I can write Q enclosed to be equal to integration sigma dA. So, if I am writing Q enclosed to be equal to integration sigma dA, then what will happen? Sigma will be outside, integration of dA will be A for one phase. And we will go on. Okay. So I will suggest you to note this down. Again, we will go for the next. So do it fast. Over? Okay. So now we'll go next. Okay. So what we got is this group. Pi total will be 2EA and we have what? Q is equal to integration sigma dA. Okay? So, I am remaining to
state now. 5e is equal to 2ea. Equation number 1. Secondly, 5e is equal to qenc upon epsilon naught. Therefore, this is equation number 2. Therefore, what I can do now? I can equate them. 1 and 2. So from equations 1 and 2, from equations 1 and 2, what you can write? 2EA is equal to QENC upon epsilon. Therefore, E will be QENC upon 2A epsilon. But QENC, how much it is? QENC is coming out to be kitna aaya tha? Q enclosed, jo maine abhi isse nikala tha, total charge, that is integration sigma d for a closed surface. So it will be sigma into a. Yahan pe 2 nahi likhna hai kyunki jo surface charge density diya hai, getting my point, wo total mila ke hai. Okay, aur yahan pe already humne wo liya hai. To E कितना हो जाएगा? E will be QNC sigma A upon 2A epsilon. So lastly I will get E is equal to sigma upon 2 epsilon naught. So the electric field due to uniformly charged infinite non-conducting sheet can be written as sigma upon 2 epsilon naught. I will suggest you to note this down. Note kiya abhi? Okay. Actually there is a rain also, and in between light also. So there is a game which is played between me and nature. Nature is playing hide and seek. Okay, that's all. You may note this down. And that was the second derivation. This is also a very important derivation as your board's practice is concerned. Okay, after this now, wait for a while, or I may continue, you may listen. After this video, we will go for calculating electric field due to sphere. In that, there will be a hollow sphere and there will be solid sphere. Means shell and regular. The shell is solid and solid sphere means solid sphere. So now what you have to do, that electric field due to uniformly charged spherical shell or solid spherical conductor. Okay. So what we will do, that derivation is cut from the syllabus in last year only. Okay. So that is not there for our syllabus for board, but as the exam point of view, competitives and all JEE CET is concerned, those will be there as a formula and you have to go with that. Okay, so you can do it. One thing, your page number 29 is there, on that it is given. Okay, so first of all, you can write sigma r square upon epsilon naught r square. Okay, 1 minute, I will show you what to do for that. Okay, so first of all, as they have given there in your notes, okay, they have not given that diagram, okay, but still we will write that. Okay, I will show you how to do that. Okay, first it is spherical shell. So for spherical shell, you do one thing. Spherical shell, if it comes out to be spherical shell, then whatever is the formula given, that only you will continue with. What? Q upon 4 pi
epsilon naught r square. Okay, so there is no derivation for this. Directly you can write electric field E is equal to Q upon 4 pi epsilon naught r square. This is important. Okay, now this r can be changed. Okay, r matlab your radius. Okay, so it will be coming with three cases. At center means r will be zero. दिख रहा है ना बेटा? हाँ. At center अगर आपने दिया, क्या किया मैंने? At center अगर दिया मैंने, तो r कितना बन जाएगा? R बन जाएगा zero. Okay. Inside r बन जाएगा less than r. ओके, ये आर मतलब एक्चुअली ये रेडियस है आर, तो ऐसे भी बन सकता है गॉसियन सरफेस मेरा, ये आर दिखेंगे ऐसे भी बन सकता है, समझ गए, ये भी बन सकता है मेरा आर. ओके, तो ऑन सरफेस देखो कितना ये आर इज इक्वल टू आर एंड आउट ऑफ सरफेस R greater than R. तो क्या क्या है आपके पास में उसका ग्राफ दिया है शेल के लिए तो आप उसको देख सकते हो बीच में दिया है ना तो वो देख सकते हो ओके देन यू हैव टू कैलकुलेट फॉर दीज फोर केसेस अभी कैसे करेंगे तो ये शेल है तो मैंने फॉर्मूला लिखा है यहाँ पे आप R का वैल्यू लगा सकते हो इफ आई विल पुट R इज इक्वल टू जीरो ओके सो एट सेंटर सो इट विल बी ऑफ कोर्स जीरो वंस यू गेट आर लेस देन आर ओके सो दिस वैल्यू विल चेंज समवेयर इट विल बी प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर समवेयर इट विल बी प्रोपोर्शनल टू आर एंड अकॉर्डिंगली यू कैन गो फॉर सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डू फॉर स्फेरिकल शेल एवरीथिंग इज गिवन इन योर मॉड्यूल सो आई विल नॉट रिपीट दैट ओके so because there is no derivation for your exam so there is no need of showing the derivation only jo formula hai you have to go with the formula page number 29 28 in that you can get it now if you go for solid sphere so solid sphere we will get E is equal to Q R upon 4 pi epsilon naught R cube. Okay. So that also no need. Only for solid sphere. You have to keep in mind solid sphere के लिए आपको जो मैंने graph electric field में sorry gravity में बताया था वैसे वाला graph आपको निकालना E versus R. तो ये graph important है. Solid sphere. इलेक्ट्रिक फील्ड एप्लीकेशन ऑफ बॉस थ्योरी है इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू सॉलिड स्फीयर तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा ये जो है आपका ऐसे ऐसे वाला ग्राफ है ओके तो यहाँ पे क्या क्या बन जाएगा देखो बेटा हाँ यहाँ पे बन जाएगा आर लेस देन आर यहाँ पे बन जाएगा आर इक्वल टू आर यहाँ पे आर ग्रेटर देन तो यहाँ पे देखो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम होगा ऑन द सरफेस इसके लिए सॉलिड स्फीयर ई मैक्स बोलता है इसको यहाँ पे ई विल बी प्रोपोर्शनल टू आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर इनसाइड पर आउटसाइड के लिए ई विल बी प्रोपोर्शनल टू वन बाय आर स्क्वायर दिस विल बी वी आई एम बी यही आपको याद रखना है ज़्यादा कुछ इसमें पूछने वाले नहीं है जो जो पूछने वाले मैंने आपको करवा के दिखाया केवल व्हाट इज द आइडिया अबाउट दैट सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दैट सो वी हैव सीन फोर एप्लीकेशंस वन फॉर यूनिफॉर्मली चार्ज्ड इनफाइनेटली लॉन्ग सिलेंडर विद कंडक्टर नेक्स्ट फॉर प्लेन शीट नॉन कंडक्टिंग शीट देन स्फेरिकल शेल एंड सॉलिड स्फीयर सॉलिड स्फीयर दिस फॉर दिस ग्राफ इज वेरी इंपॉर्टेंट
this one, this formula, this graph, and both of the formula. These four things you have to complete, and you have to keep in mind. You have to remember that. And beta, in this way, actually, whatever is the theoretical part means about to teach, that has over. So this topic is over. Now again, we will go for solving the problems on this topic. Okay, so I will suggest you remaining those the things are there which are extra given in your module. Their derivations are never asked, but when the problems will be asked, you will be supposed to use whatever are the required formula. So one by one, whatever are the problems, I will try to put a focus on those formula. Okay, so I will suggest you to be ready with the problem solving session. So today only I will start with the problem solving session. Let's go. How many problems we can solve today? Tomorrow also we will continue with the problem solving. I think on 23rd your exam is also there. On 23rd your exam is there. So this will be very much fruitful for you people for your studies. Okay. So what we will do? Evaluation exercise. So from first we will start doing it. Okay. So open this your theory sheet. In that theory sheet, I think concept booster it is there, and some solved problems are there. Okay, evaluate yourself. Start with page number 8. Okay, theory PDF. There are two PDFs, one theory PDF and one exercise. So in that you open theory PDF. Okay, page number 8. Theory PDF, page number 8. You open that and we will go for it. Okay, the ratio of one by one we will solve. Okay, problem number 1. I will try to give you a thorough idea about each and every problem. Jitna time hai utna we will do. Okay, the ratio of force between two small spheres in air with constant charges F1 and F2. F1 in air and F2 in a medium of dielectric constant K is respectively. Okay. Two force between two spheres. Okay. With constant charges. So this is one sphere. Okay. And this is another sphere. So this sphere, suppose it is a chemical charge Q1, and this is chemical charge Q2. Suppose they are separated by distance R. First for air, and another for dielectric constant K. तो ये क्यों लिया मैंने? Because actually I wanted to explain about the dielectric constant. Okay? तो पहले हम लिख देते हैं for air. ये देखने के बाद आपको ये करने का जरूरत नहीं होगा. Directly you can tell. हाँ, okay. This will be like this. Okay. So there is no need of doing the calculations again and again. But right now for your understanding, I will show you. So first of all, if you go for the Coulomb's law. Applying Coulomb's law, what you can write? You can write F, okay, will be, okay, F1, because for air, that is, we are making it 1. So F1 will be 1 by 4 pi epsilon naught Q1, Q2 upon R square. ये चीज़ हम change नहीं करेंगे. हम क्या चेंज करेंगे? इसमें से जो ये है, इसको बोलते हैं हम K. ये क्या होता है? K is equal to 1 by 4 pi epsilon naught. ओके, इसको बोलते हैं डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट. सो यहाँ पे epsilon naught जो है उसको क्या बोलते हैं? परमिटिविटी ऑफ एयर. और राइट, सो देर आर थिंग्स विच आर इम्पॉर्टेंट. आई विल कॉल इट टू बी आई एम बी. ओके,
इसमें क्या होता है, अभी प्रॉब्लम पूरा नहीं भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम को लेके मैं आपको बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें बताने वाला हूँ, वो आपके 5 प्रॉब्लम और सॉल्व करें। तो मैंने कितना प्रॉब्लम सॉल्व इधर किया, इसका मतलब वो अच्छा है और यार ऐसा कुछ नहीं है। एक प्रॉब्लम में मैं आपको बहुत सारी टेक्निक बताने वाला हूँ, तो ये जो है ये एज अ पॉइंट आपको ध्यान में रखना। तो यहाँ पे जो मैं आई एम पी दे रहा हूँ आपको सेपरेटली उसको लिखना पड़ेगा। अरे गेटिंग माई पॉइंट, ओके, सो यू हैव टू राइट इट सेपरेटली, ओके। आई एम, देयर आर टू परमिटिविटीज, एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव परमिटिविटी। क्या लिखेंगे, एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव परमिटिविटी, ओके। सो एक्चुअली देयर आर फॉर्मूले, epsilon इज इक्वल टू epsilon नॉट अपॉन epsilon r, ओके। सो दैट ऑल्सो यू कैन गेट इन यूर पेज नंबर, आई विल शो यू, सो दैट यू विल बी very, that will be easy for you, 1 minute. So your page number, 1 minute, sorry, epsilon not into hona chahiye wo, okay. isme se hum, तो ये क्या है, इसको बोलते हैं, ये जो है इसको बोलेंगे आप रिलेटिव परमिटिविटी। ये लिख के लो आप, रिलेटिव परमिटिविटी, इसको बोलेंगे आप, दिस इज परमिटिविटी of air or vacuum, epsilon r क्या बन गया, relative permittivity, okay, epsilon r मैंने क्या बन गया, relative permittivity, epsilon not क्या बन गया, permittivity of vacuum or air, और epsilon जो है, epsilon को हम बोलेंगे एब्सोल्यूट परमिटिविटी, ओके। तो यहां से डेफिनेशन कैसा बनेगा, तो पहले बनेगा डेफिनेशन, ये प्रॉब्लम तो बाद में 2 मिनट में आएगा, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं। एब्सोल्यूट परमिटिविटी तो दैट विल बी परमिटिविटी the medium with respect to air, okay, और वो जो 1 लिखा तो no problem, तो epsilon लिखा मैंने, और relative permittivity क्या हो जाएगा आपका, relative permittivity epsilon r, तो ये epsilon r कैसे मिल जाएगा, यहाँ पर formula ही है, तो epsilon r will be epsilon upon epsilon not, तो instead of epsilon not I can write epsilon upon epsilon r, क्या बन गया बेटा, epsilon not will become epsilon upon epsilon r, समझ गए। अभी उन्होंने क्या दिया है, डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट k दिया है, तो air के लिए हाँ air के लिए k 1 देते हैं, एक्चुअली इसका जो वैल्यू निकलते हैं 9 × 10⁻⁹ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, मतलब वो इधर कैलकुलेशन थी, वो नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पे के भी होता है, जो आपके पेज नंबर कहाँ पे दिया है, पेज नंबर आपके 4 में दिया, ओके। तो ये इसको डायरेक्टली कॉन्स्टेंट डायरेक्टली मत ले लो, ये डिपेंड ऑन दिस, तो ये जो के है
ये भूल रहे हो, सॉरी, क्योंकि इसको डायरेक्टली मत लिखो क्योंकि आप कन्फ्यूजन हो जाएंगे। सर उसका वैल्यू 9 × 10⁻⁹ होता है वो, हाँ, तो जहाँ पे वो 1/4 ε₀ जिसका वैल्यू जो के देते हो एक्चुअली वो ऐसे ऐसे आता है आपका स्मॉल क्या है उसका वैल्यू 9 × 10⁻⁹। देखो फिर से देखो, जब आप 1/4 ε₀ पूरा का वैल्यू डालोगे तो आएगा 9 × 10⁹, बराबर। लेकिन व्हेन यू विल यूज दिस, यू व्हेन यू विल यूज दिस दैट ऑन पेज नंबर 4 यू चेक, यू आल्सो चेक, यू मे स्टॉप द वीडियो, पॉज द वीडियो एंड यू मे चेक पेज नंबर 4, ओके। तीन पॉइंट, ओके। इप्सिलॉन आर इज आल्सो कॉल्ड एज डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ द मीडियम, मतलब ये जो मिल रहा है इसको ये बोलेंगे डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ये डिपेंड करता है, ओके। तो इसको मैं हटा देता हूँ, वेरी सॉरी, वो मैं लिखते लिखते चला गया तो उसमें ये हो गया, इसको डायरेक्टली नहीं लिखते आपको, इप्सिलॉन आर जो मैंने अभी बताया उसको बोलेंगे हम डायरेक्ट्रिक कांस्टेंट। और बाद में दिया है जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, इप्सिलॉन आर इज इक्वल टू 1 फॉर वैक्यूम एंड इप्सिलॉन आर इज इक्वल टू इन्फिनिटी फॉर मैटर, बराबर। तो अभी उन्होंने कितना दिया, के दिया, तो ये सिमिलरिटी उसमें के इसीलिए प्रॉब्लम है, ओके। तो अभी क्या है, अभी आपको पूरा मैं करके दिखाता हूँ, ओके, ठीक। आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन एनीवेयर समवेयर, ओके। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज डाइइलेक्ट्रिक, क्योंकि इसमें बहुत सारे कंफ्यूजन के पॉइंट हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको बताया था, बाद में आपको डायरेक्टली कॉन्स्टेंट भी बताऊंगा। सो आई विल सजेस्ट यू नोट दिस डाउन, देन विल गो फॉर द नेक्स्ट। तो अभी क्या करेंगे, अभी ऐसे करेंगे कि दोनों भी फोर्स इकट्ठा धक्के रखेंगे, F1 एंड F2। एकदम सिंपल प्रॉब्लम है लेकिन आपको पूरा समझना चाहिए, इसलिए मैंने सब कुछ आपको करके दिखाया। इसका मतलब ऐसे नहीं है एकदम आराम से चल रहा है, ऐसे नहीं, आपको समझना चाहिए। तो अभी हमने क्या क्या बताया, इंपॉर्टेंट, इप्सिलॉन आर इज इतना दिखाया था, इप्सिलॉन अपॉन इप्सिलॉन नॉट, ये क्या होता है, परमिटिविटी ऑफ गिवन मीडियम, ये क्या है, परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम, ओके। और इसको क्या बोलेंगे, रिलेटिव परमिटिविटी, और उसी को बोलते हैं परमिटिविटी, और इसी को बोलते हैं डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट। बन गया, तो मेरा जो के आएगा वही मेरा क्या आएगा, इप्सिलॉन आर आएगा, वो इप्सिलॉन अपॉन इप्सिलॉन नॉट, बराबर। एयर के लिए कितना आता है, 1 आता है, फॉर एयर ये डायरेक्ट कॉन्स्टेंट 1 आता है, बराबर। तो वहां पे अभी कैसे आएगा, केस 1 F इज इक्वल टू Q1 Q2 अपॉन 4 πε₀, ये किसके लिए, F1 के लिए, मतलब फॉर एयर, बाकी बाद में करेंगे। दूसरा भी क्या दिया है, मीडियम दिया है ना, दूसरा मीडियम दिया है, उसका डायरेक्ट कॉन्स्टेंट कितना दिया है, अभी मेरे को फिर से देखना पड़ेगा, वेट फॉर अ वाइल, हाँ दिया है डायरेक्ट कॉन्स्टेंट के। तो F2 कितना बनेगा, Q1 Q2 अपॉन 4 πε₀ मीडियम के लिए, और मीडियम, समझ गए, ओके। अभी इसका अगर मैंने रेशियो लिखा, F1 अपॉन F2 कितना बनेगा, Q1 Q2 अपॉन 4 πε₀ नॉट
मल्टीप्लाइड बाय 4 पाई एप्सिलॉन अपॉन q1 q2 कैंसिल हो जाएगा, 4 पाई कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो गया एप्सिलॉन अपॉन एप्सिलॉन, मतलब ये क्या बन गया, ये बन गया मेरा एप्सिलॉन आर, तो ये क्या बन गया मेरा के, क्या बन गया f1 अपॉन f2 इज इक्वल टू k अपॉन 1. लेट मी चेक द आंसर एंड देन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट. ओके सो केस टू 1, फर्स्ट का आंसर भी 2 है. सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन वी विल गो फॉर नेक्स्ट पॉइंट. ओके हो गया ठीक. तो भी आगे जाते हैं प्रॉब्लम नंबर 2, गो फॉर सेकंड पॉइंट. व्हाट इज देयर इन द सेकंड प्रॉब्लम दैट वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट. प्रॉब्लम नंबर 2, चेक पेज नंबर 8. टू आइडेंटिकल बॉडीज विथ चार्जेस, इन विथ चार्जेस आर, आइडेंटिकल बॉडीज है, चार्ज कितना दिया है प्लस 40 माइक्रोकूलर और माइनस 20 माइक्रोकूलर आर सम डिस्टेंस अपार्ट. नाउ दे आर टच्ड एंड केप्ट, they are touched and kept at the same distance. The ratio of initial to the final force between them. Okay. Ratio of initial to the final force between them. Okay. I think problem number 3. Sorry. Okay. Before that, we will go for problem number 2. Oh, sorry. Certain charge Q is divided. Number 1. Q is first. This is important, VI है, इसको VI भी करो, VI ये आता है हर टाइम आता है, हाँ तो ये पहला लिखो. Q is divided at first into two parts, divided into two parts, okay, then हाँ Q and minus Q, okay, मतलब now first charge is there, it is divided into q and minus, this is first. After that letter on the charges are placed at certain distance, this q and this minus q at certain distance, this is 1 and this is 2. If the force of interaction between two charges is maximum, then now this force is maximum, then your options are say q by q, 4 by 1, q by q, 2 by 1, q by q, 3 by 1, and q by q, 1 by 3. First of all, certain charge is divided at first into two parts. Okay. Q minus one. So. Q minus one. तो maximum force कब मिलेगा? कुछ नहीं, एकदम simple. ये पहले पूरा करते, बाद में इसको देखते हैं. इसको मैं हटा देता हूँ. आज इसको ही पूरा करते हैं. आपको समझने के लिए ये क्या है? पूरा समझ देते हैं. देखो पहले मैंने चार्ज दिया, सपोज एक 10 कूलम का चार्ज दिया, कितना 10 कूलम का चार्ज, 10 माइक्रो कूलम का चार्ज लिया, उसको फोड़ दिया, एक को बनाया सपोज 8 माइक्रो कूलम, तो दूसरा कितना आएगा 2 माइक्रो कूलम. तो इनमें से इनको एक स्पेसिफिक डिस्टेंस पे रख दिया, तो अभी डिस्टेंस नहीं बदला, तो फोर्स किसके ऊपर डिपेंड करेगा? F is equal to K Q1 Q2, ये K different है 9 × 10⁻⁹, फिर से बता रहा हूँ, अपॉन R square. R को अगर constant होता तो F depends on both Q1 and Q2, बराबर उनका जो ratio है. So अभी अपने problem में क्या दिया है वो देख लेते हैं. अब
अपने प्रॉब्लम में किया है, क्यू चार्ज किया, उसको डिवाइड किया एक क्यू और दूसरा क्यू माइनस क्यू, बराबर। तो इनके बीच में फोर्स कितना आएगा, के क्यू इंटू क्यू माइनस क्यू अपॉन आर स्क्वायर। सो एफ मैक्स कितना है, तो एफ मैक्स होगा तब क्यू बाई क्यू रेशियो कितना, एफ मैक्स कितना होगा तो क्यू बाई क्यू रेशियो कितना। ओके तो अभी ये कितना आएगा, के क्यू क्यू माइनस के क्यू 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 अपॉन आर स्क्वायर, बराबर। के क्यू क्यू माइनस के क्यू क्यू अपॉन आर स्क्वायर। वन मिनट, हाँ मिल गया। अभी ये फोर्स मैक्सिमम, दिस इज मैक्सिमम, तो अभी इसको मैक्सिमम लेना है, बाकी कुछ नहीं है। तो आई मस्ट गेट के क्यू क्यू माइनस के क्यू स्क्वेयर अपॉन आर स्क्वेयर इज इक्वल टू मैक्सिमम। तो आर तो इसमें चेंज नहीं हो रहा है, तो मैं क्या डायरेक्ट ले सकता हूँ, आर तो कॉन्स्टेंट है, तो मतलब के क्यू क्यू माइनस के क्यू स्क्वेयर इज इक्वल टू मैक्सिमम होना चाहिए, मतलब के क्यू क्यू मतलब ये के क्यू क्यू भी हटा सकता हूँ। हाँ तो अभी आ गया आंसर, यार समझ गए। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे देखूँगा क्या होता है, मतलब q इंटू क्यू माइनस क्यू मैक्सिमम होना चाहिए। तो ये मैक्स जैसा है, इसका मैक्सिमम वैल्यू कितना आएगा, q इंटू क्यू माइनस क्यू, इसका मैक्सिमम वैल्यू कितना आएगा। अभी दोनों क्वांटिटी को हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और ये ओरिजिनल है, तो किसी भी क्वांटिटी को माइनस किया एक नंबर से, 10 को अगर मैंने माइनस किया 1 से, सॉरी 10 से एक नंबर माइनस किया 1, बराबर, मतलब 10 माइनस 1, बराबर, और उसी को 1 से मल्टीप्लाई किया, मतलब 10 माइनस 1 9 मल्टीप्लाई बाय 1 9 आ गया। 10 को 10 से 2 को माइनस किया तो 8 बन गया, और 2 से मल्टीप्लाई किया 8 टू जा 60, रिकेटिंग माई पॉइंट, तो 2 ज़्यादा बन गया, बराबर। तो ऐसा ऐसा करते करते अगर आपने देखा तो ये वैल्यू उसको 4:1, मतलब q इज इक्वल टू 4q, q इज इक्वल टू 4q, दिस आफ्टर सॉल्विंग दिस यू विल गेट दिस। ओके एक्चुअली इज अ पार्ट ऑफ मैथ्स, ओके सो यू ट्राई, इफ स्टिल यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, इफ यू आर नॉट एबल टू गेट इट देन ऑफ कोर्स आई विल हेल्प यू, देयर इज नो प्रॉब्लम। ओके अंडरस्टूड, सो इन दिस वे यू कैन सॉल्व। ओके सो और भी एक है, वो मैं मेरे तरफ से आपको प्रॉब्लम देता हूँ, वो मॉडल में नहीं है, दैट प्रॉब्लम ऑल्सो वी विल डिस्कस। ओके इफ यू नॉट गेट दैट आई विल एक्सप्लेन, एक्चुअली इन द मॉडल ऑल्सो दे हैव गिवन द हिंट, देर इज नो प्रॉब्लम, बट स्टिल इफ देर इज प्रॉब्लम आई विल हेल्प यू, देर इज नो प्रॉब्लम। ओके अभी देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 3। अभी पीडीएफ में अभी मेरा वो इम्पॉर्टेंट है, ये इसको देख के मेरे को याद आया वो प्रॉब्लम। ओके सो वॉट विल हैपन, सपोज काम करते हैं, ये चार्ज q है, ओके प्लस q, दूसरा एक चार्ज माइनस 3q। फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टच देम टुगेदर,
ए माइनस डी क्यू टच टूगेदर, ऐसे और आपके एनसीईआरटी में भी होगा टच टूगेदर। ओके, आफ्टर दैट दिस इज सिस्टम, दिस ऑफ दिस, दिस इज नाउ माय सिस्टम टोटल। नाउ दिस सिस्टम एट अ डिस्टेंस आर मतलब बोलेंगे 1 सेंटीमीटर, इस पे यहाँ पे प्लस 4 माइक्रोकूलम सॉरी प्लस 4 क्यू चार्ज रखा है। सो प्रॉब्लम कैसा बनेगा, अ चार्ज ऑफ प्लस क्यू एंड माइनस 3 क्यू आर फर्स्ट टच्ड टुगेदर। अ थर्ड चार्ज ऑफ प्लस 4 क्यू इज केप्ट एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 सेंटीमीटर फ्रॉम दिस सिस्टम। What will be the force of attraction or repulsion? पैसे कर दिया अगर मैंने, then what will be the force of attraction or repulsion? ये सिस्टम के लिए तो पहले तो समझ के लेना चाहिए एडिटिविटी ऑफ द चार्ज होता है, ये प्लस 1 है माइनस 3, सो प्लस 1 माइनस 3 तो ये बन जाएगा माइनस 2। अभी कुछ नहीं, माइनस 2 क्या है प्लस 4 क्यू माइनस एम प्लस एम, सो दे विल अट्रैक्ट, सो माय आंसर विल बिकम दे विल अट्रैक्ट। कितने फोर्स से अट्रैक्ट करेंगे वो भी लिखेंगे, एफ इज इक्वल टू के क्यू 1 क्यू 2 अपॉन 1, अच्छा 1 सेंटीमीटर लिया, ओके सो 1 इंटू 10 टू माइनस 4 क्योंकि सेंटीमीटर स्क्वायर टू मीटर स्क्वायर है ना, तो अगर वो नहीं लिखा तो भी चलेगा, वो माइक्रो के लिए जो कुछ है वो 1 लिखने से भी हो सकता है। तो के इंटू कितना हो जाएगा, माइनस 2 माइनस 2 माइनस भी करने का सवाल नहीं है क्योंकि मैंने अट्रैक्ट लिखा है उधर, और ये 4 सो 8 के इतना न्यूटन इतना फोर्स बन जाएगा। रिगेटिंग में पॉइंट इस चार्ज में बहुत सारे प्रॉब्लम है, इस चार्ज पे इसको लगाया बाद में फिर से उसको हटा दिया, ये बहुत सारे होते हैं। नहीं तो एक चार्ज लिया और एक प्रॉब्लम देता हूँ, हाँ खाली प्रोसेस बताता हूँ, प्रॉब्लम ऐसा नहीं है क्योंकि वो मेरे पास प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपके सामने वो होगा मॉडल में वगैरह मिलेगा आपको, मैं खाली हिंट दे के रखता हूँ हाउ टू सॉल्व दैट। ओके, बिफोर दैट आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, देन वी विल गो फॉर नेक्स्ट। नाउ व्हाट इज नेक्स्ट, नेक्स्ट इज सपोज ये लास्ट, हाँ आज का ये लास्ट, इसके बाद हम कल सुबह। तो फिर मैंने क्या किया, एक चार्ज क्यू दिया, ओके और यहां पे और एक चार्ज क्यू है और यहां पे भी चार्ज क्यू, ए बी सी, ओके प्रॉब्लम इज देखो ठीक से, A is first touched to B. A is first touched to B. Then touched to C. Number one. What are the new charges on B and C? What will be the new force between B and C?
what are the new charges and what will be the new force on B and C. That's all. Okay. तो अभी इसमें क्या करने का है? इसमें कुछ नहीं है, आपको लॉजिक करना है. पहला जब ये Q इस B को टच करेगा, ये कितना है Q, ये भी Q है. हाँ सपोज सबको प्रश्न है तो ये कितना हो जाएगा 2Q बराबर. अभी 2Q इसे इसको फिर से हटा दो, इसको टच किया तो टोटल चार्ज कितना हो गया 2Q हो गया. अभी इसको यहाँ पे टच कर दो तो अभी क्या होता है, जब हम किसी भी दो सरफेसेस को टच करें, सपोज ये बड़ा है ये छोटा, सपोज इसमें कितना है 1 माइक्रोकूलम, यहाँ पे है 10 माइक्रोकूलम, तो टोटल मिला के कितना हो गया 1 प्लस 10 मतलब 11 माइक्रोकूलम. बिकॉज चार्ज गेट्स यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट, चार्ज अपना यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूट. लेकिन अभी इसको अगर मैंने निकाल दिया तो क्या हो जाएगा? आप क्या बोलोगे, सर कुछ भी है कि अभी लाइट नहीं आ रहा है तो देखते तो निकालने के बाद आप क्या बोलोगे, अरे नहीं सर निकालने के बाद क्या इसका 1 माइक्रोकूलम वो 1 लेके चला जाएगा. नहीं ऐसा नहीं होता है, क्योंकि इनको अगर मैंने सेपरेट किया तो ऑलरेडी चार्ज हैज गॉट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड बराबर. सो 11 माइक्रोकूलम विल गेट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड. तो इनका जो सरफेस एरिया है, इसका अगर A1 है इसका A2 है, तो A1:A2 जो तो रेशो होता है उतना ही रेशो Q1:Q2 का होता है. तो अभी यहाँ पे तो सेम है, अगर सेम है तो क्या हो जाएगा उसका आधा आधा मिल जाएगा. मतलब फिर से वो क्या हो गया, फिर से वो कितना हो गया सेपरेट करने के बाद फिर से सेपरेट क्यू बन गया, ये भी क्यू बन गया. सो देयर इज नो चेंज. सो आंसर इज जस्ट सिंपल, देयर इज नो चेंज. न्यू चार्जेस विल बी क्यू क्यू क्यू, देयर विल नॉट बी एनी चेंज. लेकिन अगर मैंने अभी इसको क्यू नहीं लिया, ओके इसको लिखा है मैंने 2Q और इसको Q लिखा, ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव. अभी देखो अभी ऐसे नहीं हो, अभी क्या हो जाएगा, तो आपके प्रॉब्लम में पहले QQ वाला ले दो बाद में ये भी ले दो. इसमें क्या हो जाएगा देखो, Q और 2Q व्हेन आई विल मेक देम एज अ सिंगल 2Q Q, बॉडी सेम लिखा है यहाँ पे, सेम बॉडी इम्पोर्टेंट. तो रेशो सेम स्पीयर बोलते हैं, हाँ स्पीयर ए स्पीयर बी स्पीयर सी, हाँ ए बी सी आर स्पीयर्स विच हैव सेम सरफेस एरिया, मतलब सेम सिमिलर. अरे इतना लिखेगा तो नहीं, ए बी सी आर सिमिलर स्पीयर आइडेंटिकल स्पीयर्स बन गया. तो क्या हो जाएगा, ये 2Q ये क्यू, सो 2Q+Q मतलब कितना हो जाएगा 3Q. अभी इसको अगर डिस्ट्रीब्यूट किया फिर से तो वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो 3Q का एक पार्ट यहाँ पे जाएगा एक पार्ट यहाँ पे जाएगा, मतलब यहाँ पे आएगा 3/2 और यहाँ पे आएगा 3/2 बराबर. तो इसमें से एक लिया और उसको किसके साथ मर्ज किया, 3/2Q को 2Q के साथ मर्ज किया. अभी 3/2 + 2 + 4 + 3 7/2Q ये टोटल चार्ज हो गया. अभी इसको फिर से हटा दिया है ना, नहीं अगर फिर से नहीं हटा दिया तो आपको फोर्स इसमें से कितना मिलेगा क्यू और 7/2Q. अभी इसमें से फोर्स निकाल, ओके आर सेम है आर पॉजिटिव है इसको आर बोलो तो ये भी आपका आर बन जाएगा.
Understood? So these are the new charges. This is the final charge on C. Okay? समझ गए बेटा? तो ये बन जाएगा बेटा आपका charge on C. हाँ और ये क्यों नहीं बन जाएगा? ये भी 3/2 क्यों बन जाएगा? क्योंकि इधर का ये कम हो गया है यहाँ पे 3/2 This is charge on B. Okay? And this is charge on C. और इसमें से force भी निकाल सकते हैं. So इस type का problem I will suggest you to do this type of problems. Okay? So today we shall stop here. Tomorrow again we will come up with the problem solving session. Till that, do your studies nicely. Practice well for any problems, difficulties. Ask me on my WhatsApp or at the time of doubt session. Till tomorrow, stay home, stay safe and stay tuned with physics. Thank you. Thanks a lot. Thank you very much.